मान लो तुम घर में बैठे हो और अचानक हवा की रफ्तार इतनी तेज हो जाए कि पूरी की पूरी बिल्डिंग हिलने लगे, तो समझो ये टोर्नाडो की शुरुआत है। टोर्नाडो एक विशाल हवा का घूमता बवंडर है जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग तक उड़ा सकता है। जो सिर्फ हवा का घूमना नहीं बल्कि ये किसी भी डायरेक्शन में एकदम से बदल सकता है। 1999 में एक बंदा अपने घर में था और टोर्नाडो के आने के सिर्फ 1 सेकंड में हवा ने उसे यूं पकड़ा, घुमा दिया और वो 2 किलोमीटर दूर जाकर गिरा। बदकिस्मती से वो जिंदा बच गया, वरना तुम्हें थोड़ा और डरा लेता। अगर तुम टोर्नाडो में फंस जाओ तो सबसे पहले किसी अंडरग्राउंड शेल्टर या बेसमेंट में छुप जाओ। अगर बेसमेंट नहीं है तो बिल्डिंग के किसी अंदर वाले कमरे में लेट जाओ।